क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे लंबा जहरीला सांप कौन है? जी हाँ, वो है किंग कोबरा, जिसे जंगलों का राजा भी कहा जाता है। यह सांप करीब 18 फीट लंबा हो सकता है और जब खतरा महसूस करता है तो अपने शरीर का 1/3 हिस्सा सीधा खड़ा कर लेता है। सोचिए, ये आपकी आंखों में सीधा देख सकता है। किंग कोबरा का जहर इतना ताकतवर है कि एक बार में ही 20 लोगों या यहां तक कि हाथी को भी मौत के घाट उतार सकता है। लेकिन इसकी सबसे खास बात है इसकी डाइट। यह दूसरे सांपों को खाता है और इसी वजह से इसे ऑफियोफेगस यानी सांप खाने वाला सांप कहा जाता है। बाकी सांपों से अलग, मादा किंग कोबरा अपने अंडों के लिए घोंसला बनाती है और उनकी सुरक्षा करती है। यानी जहरीला होने के साथ साथ ये एक जिम्मेदार मां भी है। भारत और दक्षिण पूर्व एशिया के जंगलों में पाया जाने वाला ये सांप इंसानों से दूर रहना पसंद करता है। लेकिन अगर इसे छेड़ा जाए तो इसका क्रोध बेहद खतरनाक साबित हो सकता है। तो अगली बार जब जंगल में जाए और कोई फन फैलाए तो हो सकता है सामने खड़ा हो किंग कोबरा, सांपों का असली बादशाह। ऐसे ही मजेदार फैक्ट्स को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो मेरे प्यारे होमोसेपियंस।